शहनाज गिल के घर में बहुत सारे दोस्त हैं, लेकिन उनमें से एक दोस्त है उनका एक कोआ, और वो अक्सर उस कोए के साथ बातचीत करती हुई नजर आती हैं। लेकिन एक बार फिर से शहनाज गिल को घर में काव काव करते हुए देखा गया। दरअसल शहनाज गिल सभी घर वालों से इरिटेटेड होती हैं, सबसे ज्यादा सिद्धार्थ शुक्ला से। और सिद्धार्थ शुक्ला उस वक्त कर रहे होते हैं आराम, बाकी घर वाले भी आराम कर रहे होते हैं। लेकिन शहनाज को करना होता है उन्हें इरिटेट, इसलिए वो काव काव करना शुरू कर देती हैं। शहनाज लगातार काव काव करती हैं और इस बात से सिद्धार्थ शुक्ला हो जाते हैं इरिटेट, और वो कहते हैं कि यार पारस, ये सब तेरी वजह से हो रहा है। अगर तू इसका हाथ पकड़ लेता ना तो आज हमें ये इतना इरिटेट नहीं करती। तो वहीं शहनाज काव काव को और भी ज्यादा तेज कर देती हैं और शहवाली से कहती हुई नजर आती हैं कि तूने उस दिन वो बर्तन बजा के ना मुझे आइडिया दिया, वरना मैं कहाँ ये काव काव करने वाली थी। तो वहीं विकास गुप्ता कहते हुए नजर आते हैं कि शहनाज बहुत ज्यादा थक गए हैं यार, प्लीज आराम करने दे। और शहनाज फिर भी उनकी बात पर गौर नहीं करती हैं और सिद्धार्थ को इरिटेट करने के लिए काव काव करती हुई नजर आती हैं। बिग बॉस के इस टेढ़े सीजन की और भी कई टेढ़ी खबरें यूं ही जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। इंडिया ट्रेंडिंग न्यूज की रिपोर्ट। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग न्यूज के लिए।